First of all, welcome all to Housing Mega Home Utsav 2020. My name is Kunal Sikri and I'm here on behalf of Housing to guide you in this property tour of ours. So today we have, if we talk about buying a house, traditionally has been a very cumbersome process where the people are confused what to buy, where to buy, and you have lots of apprehension and questions in your mind. But we at Housing have lots of technical expertise and we are one of the most tech advanced organizations in the real estate sector where we are able to help you and we are able to guide you in searching for your right home, in your dream home, using a lot of AR and VR technologies that we have. Today we have Mr. Kana Sharma with us from Vertigo Homes, who will be guiding us in a property that we have in Greater Noida West. It's a 3 BHK apartment. Welcome, Mr. Kana. Hi Kunal. Hi everyone. Hello sir. So sir, first of all, if we talk about, we have a very beautiful property. As we know, it's a 3 BHK that we have and it's in Greater Noida West, which is one of the most happening areas in Noida right now. So if you can just brief us about the locality, which area specifically it is, so the people will be able to actually choose the property easily. It's in sector 1, Greater Noida West. Okay. So what are the nearby areas? So if we talk about what is the nearby area that we have in this? Nearby area mein mainly aapko jo nearby ki baat karo to Yatharth Hospital and the Gaur Chowk is the main point jo hamare sabse nearby mein padte hain yahan pe. Okay. So it's nearby to Gaur Chowk. So sir, technically if we talk about, the metro is going to be very near to this property once it's completed in that area, right? Yeah, the new station, sector 2 metro station is going to build, which is approximate about 2 kilometers from this side. Okay. That is actually very close. Yeah. And sir, what about the malls and the schools that are there? Nearby Gaur Chowk, aapko jo Gaur Chowk ke paas hai na, sare malls, Gaur malls ho gaya, aur kya naam hai, aage jo bhi naye naye malls aur bhi ban rahe hain, wo aap Gaur Chowk ke paas padenge, aur Gaur Chowk yahan se hamari side se 1.5 kilometer ki range pe padta hai. Okay, perfect. So it's very nearby to Gaur Chowk. So the metro, the schools, and even the malls and everything are going to be very near to that place, right, sir? Yeah. Perfect. So, sir, if we talk about the property itself, so first of all, can we showcase the property? I have a video tour with me of the property where we can actually see the property. If you allow me, I can show the property first, then we can talk about it. Yeah. Sure, sir. So, Elisa, this is the property with the main entrance. Yeah. They have a left lobby. Already people are residing over there, right, sir? Yeah, sure. So, this is the living room that we have. So, what is the dimension of this? 18 by 20. 18 by 20. So it's a very good size that we have. And then we have this first bedroom. First bedroom. The dimension of the first bedroom is 14 by 12. 14 by 12. So that itself is a very good size. Yeah. And the cupboard space is also. I believe, sir, this arch alongside this is actually the kitchen, right, sir? Yeah. Let's see the bedroom first. This is the second bedroom. Second bedroom, yeah. Again, we have a cupboard space available over here, and we also have attached balcony along with this. Balcony. As you can see, the balcony itself is a very good size balcony. You can have plantations and everything, vertical gardening, even if you want to in that area. Then we have, I believe this is the third bedroom, which is a master bedroom as well. Then attached washroom and an attached balcony as well.
Lovely, sir. Kitchen is also a very app-sized kitchen, so we have ample space in this as well. So any idea? So we'll be finishing this property, and if you want a handover, so in what is the time frame for that? Property is ready to move in. Okay. So all the things are ready. So we'll just do the finishing touches and then we'll hand over. Everything is ready. आप आज भी shift करना चाहो तो आज भी shift कर सकते हो. Okay. Yeah. So I believe we have a steel railing over here instead of the normal iron railing that we have. So it's a 3+2 property with good bedroom sizes and with attached balconies in two of the bedrooms. So this is the parking area, I believe. Yeah. So how many parkings are we giving this with this property? Around 45 parkings is available. Okay. With open area from three sides. Okay. So is there any dedicated parking slot or parking spot? Common parking is here. Acha, common parking. Common parking. And how many units are there in this building? Total, agar hum dono tower ki baat kar rahe hain, to isme 40 units available hain. Jo agar hum Ganga ki baat karte hain, to isme 20 units hi hain. Ek floor pe 4 units hi hain isme. Okay. Great, great. So for the people who have joined late as well, so we'll showcase the property at the end again. So before we actually go further, I just wanted to know more about the locality that we have. So about the, let's say, grocery stores, markets. So what is nearby? Because these are the basic necessities which will be required for anyone who shifts in any area. ग्रोसरी स्टोर जस्ट आपके बिल्डिंग के बाहर आपको अवेलेबल हो जाते हैं. वहां पे आपको सारे आइटम्स मिलते हैं. नियर बाई डेली नीड्स के जितने भी आइटम्स आपको सब आपको जस्ट मतलब बिल्डिंग के बाहर ही आपको मिल जाते हैं. तो आपको कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी. आप अपने कोई बच्चे को भी भेजना चाहते हैं, किड्स को भी भेजना चाहते हो, तो वो भी आराम से जा सकते हैं. कोई ऐसा मेन रोड पे भी नहीं है. ओके. ये आपको बेनिफिट मिलता है ग्रोसरीज का और उन सब चीजों का. डेली नीड्स के आइटम सारे आपको मिलेंगे वहाँ पे. परफेक्ट. एंड सर, स्कूल्स हम जैसे बात करते हैं, तो स्कूल्स कौन कौन से हमारे पास में पढ़ते हैं यहाँ पर? स्कूल्स आपका सबसे, अगर मैं बढ़िया स्कूल की बात करूं, तो यहाँ पे डीएवी पब्लिक स्कूल भी नियर बाय में है. डीपीएस है आपका नियर बाय में. और okay. अगर हम थोड़े और लो ग्रेड की अगर हम बात करें, तो विशाल इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल, केपीएस, ये मतलब कम बजट के भी स्कूल यहाँ पे अवेलेबल है, जिनके फीस इज अराउंड, मैं कह सकता हूँ, 2,000 से 2,500 के रेंज में आपको पड़ जाती है आराम से. मतलब हमारे पास डीपीएस वाले लेवल के स्कूल्स भी हैं. And then we have this KPS as well, which is a low grade school, obviously. Low grade school. And sir, इसपे जैसे आपने बताया कि हमारे हर फ्लोर पे कितने यूनिट्स हैं? 4 यूनिट्स हैं. कुल 4 यूनिट्स हैं यार. And how many floors are there? Ground plus 5. Ground पे पूरी आपकी पार्किंग है. ऊपर 5 फ्लोर बने हुए हैं. ऊपर 5 फ्लोर बने हुए हैं. In both the buildings. Both the buildings. So in total we'll have 40 units, and total parking for both the buildings total is 45. 45 yeah. तो बेसिकली एक से ज्यादा आपको पार्किंग मिल जाती है आराम से. मिल जाती है, अवेलेबल आती है. गेस्ट पार्किंग भी है ना हमारे पास. ओके. सो दैट इज सेपरेट फ्रॉम दिस. या बिकॉज़ दिल्ली एनसीआर में अगर मैं बात करूं, सो पार्किंग इज अ वेरी मेजर कंसर्न फॉर लॉट ऑफ पीपल. या सो दैट इज व्हाई आई वाज आस्किंग दिस. नहीं, श्योर. पार्किंग हमारे पास स्पेस ज्यादा है. ओपन स्पेस ही हम लोगों ने छोड़ रखा है, और विजिटिंग पार्किंग भी हम लोगों ने अलॉट कर रखी है. सर, एक और चीज पूछना चाहूंगा, जैसे हमारे पास कौन कौन से यूनिट्स अवेलेबल हैं, कौन कौन से फ्लोर्स पे अवेलेबल हैं यहाँ पर? हमारे पास अगर हम आज की डेट में बात करें, तो आपको अपर ग्राउंड फ्लोर हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, मतलब मोस्टली यूनिट्स हमारे पास अभी 50%, 70%, 60% अभी हमारे पास यूनिट्स अवेलेबल हैं. आपके 40% तक फैमिली इसमें शिफ्ट भी हो चुकी हैं, जो सोल्ड हो चुकी है हमारी यूनिट. 50 to 60% तक अभी यूनिट अवेलेबल हैं, जो कि आप नीचे या ऊपर में अगर आप चाहोगे तो मिल जाएंगी यूनिट. लिफ्ट एंड टेरेस सबके लिए कॉमन है.
बहुत बढ़िया. सो बेसिकली वी हैव लॉट्स ऑफ ऑप्शंस इन दिस प्रोजेक्ट के हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो अगर कोई चूज करना चाहता है तो उनके पास काफी ऑप्शंस रहेंगे. अच्छा, इफ यू टॉक अबाउट जैसे हम प्राइसिंग की मैं बात करना चाहूंगा, सो कौन कौन से लेआउट्स मेरे पास अवेलेबल हैं और क्या प्राइसिंग उनकी रहती है? प्राइसिंग की अगर मैं बात करूं तो जो आपने 3 BHK अभी दिखाया है, ये 1250 स्क्वायर फीट का साइज है इसका, और ये 30 लाख रुपए का पड़ेगा. बहुत ही रीजनेबल प्राइस हम लोगों ने निकाले हैं, जो कि एज अ ग्रुप हाउसिंग में बहुत कम बजट में अगर आप बात कर सकें तो 1250 स्क्वायर फीट का साइज सिर्फ 30 लाख में हम लोग दे रहे हैं इसमें, एक्सक्लूडिंग आपका स्टैम्प एंड रजिस्ट्री चार्जेस. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. एंड सर, इसमें कोई और लेआउट भी हमारे पास वैसे अवेलेबल है इस बिल्डिंग में, अगर हम बात करें कि 3 BHK की? एक लेआउट और है, मैं बताऊं, इसमें एक लेआउट और है हमारे पास जो कि बैक साइड में आता है, जिसमें सिंगल बालकनी आ जाती है, और वो 1190 स्क्वायर फीट का होता है, जो कि आपको 29 लाख रुपए का पड़ेगा, 29 लाख का, जो 1 लाख रुपए सस्ता होता है उससे. अच्छा, तो स्पेसिफिक बालकनी का डिफरेंस आएगा अंदर, अगर हम स्पेस की बात करते हैं तो स्पेस इज सेम, स्पेस इज सेम, या बस एक बालकनी का डिफरेंस आ जाएगा. ग्रेट. And sir, what about the maintenance charges that we are asking for? Because maintenance तो चाहिए. Maintenance की अगर हम बात करें तो as in low society, low rise societies में maintenance बहुत कम होता है, जो कि अगर हम बात करें, अगर per month हम जो यहाँ का आपसी रेट में अप्रॉक्स हम लोग अगर बात करते हैं तो 800 से 900 रुपये अप्रॉक्स हम लोग इसमें चार्ज कर रहे हैं, जिसमें कि आपकी जो फैसिलिटीज हम लोग दे रहे हैं अगर मेंटेनेंस की अगर मैं बात करूँ तो वाटर सप्लाई, सिक्योरिटी, पार्किंग, कॉमन एरियाज की आपकी क्लीनिंग एंड लिफ्ट, ये सारी चीज. ओके सर, एक और चीज पूछना चाहूंगा, जैसे अब यहाँ पर एवरेज प्राइसिंग, जैसे हमने 30 and 29 बोला, तो आसपास के एरिया में हमारी प्राइसिंग क्या रहता है यहाँ पर? अगर हम आसपास की बात करते हैं तो हमारे प्रोजेक्ट के सामने ही ईस्ट सिटी आता है, आपने काफी नाम सुना होगा, वो हाई रेंज प्रोजेक्ट है. तो ईस्ट सिटी की अगर हम प्राइसिंग की अगर हम बात करें, सेम अगर हम 3 BHK वहां पे अगर लेने जाते हैं तो वहां पे ये कॉस्टिंग 60 lakh and 65 के अराउंड आती है. अगर हम लो राइज में, जस्ट हम उसके बैक साइड में ही हमारा प्रोजेक्ट है, तो हम जो कॉस्टिंग दे रहे हैं वो 30 लाख और 29 लाख रुपए हम लोग प्राइसिंग दे रहे हैं. So that is nearly half the pricing what the other people are asking for in that particular area. So it's a very good deal. मतलब अगर हम पैकेज की बात करें तो it's a very good locality. आप गौर चौक के पास में है, मेट्रो इज एट 1.5 किलोमीटर्स, अपकमिंग मेट्रो. Malls are nearby. Malls are again 1.5 to 2 kilometers. Schools are nearby. Hospitals, sir, आपने यथार्थ हॉस्पिटल जैसे बताया, so that is also nearby. So the location itself is really very lucrative for the people who are investing in that. तो सर ये तो हो गया कि अगर कोई रहना चाहता है, अगर कोई इन्वेस्ट करना चाहता है, what is the scope, क्या आगे हमारे क्या इम्प्रूवमेंट का स्कोप लगता है यहाँ पर? अब अगर आप इन्वेस्टमेंट की बात करें तो हम आज की बात करते हैं, तो एज एन इन्वेस्टमेंट आप रेंटल इनकम भी आप इस पर बढ़िया दे सकते हो. आज की डेट में अगर आप 30 लाख की प्रॉपर्टी परचेज करते हो हमसे एज अ 3 BHK, तो आपको रेंटल इनकम 12,000 रुपए आराम से इस प्रॉपर्टी का मिलता है, प्लस मेंटेनेंस अलग. तो ये तो आपकी पहली इनकम हो गई. देन अगर हम अप्रिसिएशन, प्रॉपर्टी अप्रिसिएशन की बात करें, तो नियर बाई में आप देखोगे कि प्रॉपर्टी की जो लोकेलिटी है, मेट्रो स्टेशन सबसे पहले नियर बाई आ रहा है, सेक्टर 2 में आप देख रहे हो सामने अपोजिट में ही आ रहा है 2 किलोमीटर की रेंज पे, एंड दैट इज द मेन प्लस पॉइंट की जो इस प्रॉपर्टी की एप्रिसिएशन बढ़ाएगा. एंड देन आप हॉस्पिटल हो गए, स्कूल्स हो गए, एंड द नियर बाय गौर चौक, जो कि आपको मॉल एरिया टोटल नियर बाय में मिलता है, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स और शॉपिंग एरिया, मॉल, सब कुछ इस नियर बाय में है. तो अगर हम आज से आने वाले के 2 साल की बात करें तो इस प्रॉपर्टी की एप्रिसिएशन करीब करीब 20% to 25% आराम से इंक्रीज होगी साल से 2 साल के अंदर. बहुत ही बढ़िया. एंड सर, इफ समवन वांट्स टू गेट अ लोन और समथिंग इन दैट? या द लोन इज अवेलेबल, 80% तक लोन आपका आराम से अवेलेबल है इस प्रॉपर्टी पे. प्लस इसमें आपको पीएम आवास योजना, जो प्रधानमंत्री आवास योजना सब्सिडी जो मिलती है, वो भी इसमें अवेलेबल होती है क्लाइंट्स को. ओके, एंड सर लोन कौन कौन से बैंक से हम यहाँ पर प्रोवाइड कर पा रहे हैं? लोन हम बेसिकली NBFC सारे बैंक करते हैं, ICICI बैंक कर रहा है यहाँ पे लोन, PNB हाउसिंग कर रहा है, GIC कर रहा है, ये सारे बैंक्स लोन कर रहे हैं यहाँ पे. अच्छा, सारे बैंक्स यहाँ पर लोन दे रहे हैं. या बहुत बढ़िया. एंड इफ एनीवन हैज एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू द प्रॉपर्टी और एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू द एरिया और समथिंग, दे कैन पोस देयर क्वेश्चंस इन द चैट बॉक्स एज़ वेल. श्योर, वी विल बी मोर देन हैप्पी टू आंसर दोस क्वेश्चंस. So, जो आपने सही एरिया बताया, जैसे 1250 बताया, सो दिस इज द कारपेट एरिया और दिस इज द सुपर एरिया. अगर हम कारपेट एरिया की बात करें तो 1050
आपको कारपेट एरिया मिलता है इसमें 1050, सो दैट इज अ वेरी ह्यूज एरिया, मतलब मोटा मोटे बात करें तो लोडिंग बहुत कम है इसमें, लोडिंग बहुत कम आती है, ये बेसिकली लो राइज प्रोजेक्ट है तो इसमें लोडिंग का बहुत कम आती है। ओके एंड सर व्हाट आर द एमेनिटीज दैट वी आर ऑफरिंग, इसमें क्या क्या पार्किंग के अलावा हम कोई एमेनिटीज इसमें साथ में अलग से कुछ प्रोवाइड कर पा रहे हैं? पार्किंग में हम जो उसके अलावा जो प्रोवाइड कर रहे हैं 24/7 आपको वाटर मिलता है यहाँ पे एंड लिफ्ट मिलता है, टेरिस ओपन मिलता है आपको, प्लस विजिटर पार्किंग आपको इसमें मिलती है, प्लस रेन वाटर हार्वेस्टिंग सारी चीज हम लोगों ने आपको इसमें प्रोवाइड करा रखी है, प्लस वेस्ट ट्रीटमेंट हम लोग दे रहे हैं इसके अंदर। And sir, what about, we have a question that what are the drinking water facilities? So, जो पानी आ रहा है, so we'll have to install an RO or something, कैसे रहेगा? Yeah, we are providing RO. Okay, you are providing RO. Yeah. And sir, the IGS pipeline is there. Okay. And sir, gas pipeline हमारी यहाँ पर आ रही है, अगर हम gas pipeline आ चुकी है, IGL gas pipeline आ चुकी है हमारे पास। Okay. So basically, if someone wants to start living, they can start living immediately. Without any concerns. Yeah. Without any concern, yeah. Great, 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 great. So I believe that answers the question as well. Any other question anyone has related to the property? सर इस पे रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा कितना रहता है लोन पे? सर रेट ऑफ इंटरेस्ट मैं आपको बताता हूँ 8-10% तक आता है, डिपेंड्स ऑन द प्रोफाइल ऑफ द क्लाइंट। ओके तो 8-10 के बीच में हमारा ही रहेगा। या एंड सर मेंटेनेंस अभी आप लोगों के पास है, किसके पास है मेंटेनेंस अभी? आरडब्ल्यू हमारे साथ है। एक साल तक तो हम खुद मेंटेन करके देंगे, आफ्टर दैट आफ्टर 1 ईयर आरडब्ल्यू हम लोग इसमें वो कर देंगे, तो आरडब्ल्यू का हैंडओवर हो जाएगा मेंटेनेंस 1 साल के बाद। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सर। एक बार मैं दोबारा प्रॉपर्टी दिखाना चाहूंगा बिकॉज फॉर द पीपल हु हैव जॉइंड राइट नाउ। सो आई विल जस्ट गो ऑन द ऑटो टू डायरेक्टली। सो दिस इज आवर मेन एंट्रेंस जहां पर हमारा लेफ्ट लॉबी है। एज यू कैन सी हमारे यहाँ पर 4 फ्लैट्स हैं। दिस इज अ लिविंग रूम, all the bedrooms comes with a cupboard space and you have space for the AC, so because there is a window so you can easily install an AC, window AC as well over there. So this is the second bedroom again with an attached balcony and a cupboard space. So ACT, I think ये पीछे ACT ही दिख रहा था यहाँ पर अभी। Yeah, ACT है। We have 2 washrooms. One is a common washroom, and then we have a second washroom which is attached with the master bedroom. So this is a complete parking space along with lift, lobby and everything. So what is the approach road like? मतलब जो सामने रोड है हमारे कितनी फीट चौड़ी है? फ्रंट रोड अगर हम अपनी सोसाइटी की बात करें जो हमारी बिल्डिंग के जस्ट सपोज सामने ही है तो वो 30 फीट की फ्रंट रोड है, अगर आप मेन रोड की बात करें तो वो 60 फीट की रोड चौड़ी है। ओके सो दैट इज इटसेल्फ इज अ गुड साइज। एक और हमारे पास क्वेश्चन आया है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द फ्रंट एंड बैक साइड फ्लैट एंड प्राइसिंग डिफरेंस? फ्रंट साइड में मैंने आपको जैसे बताया था कि फ्रंट साइड में 2 बालकनी आती है एंड द बैक साइड इज जस्ट 1 बालकनी।
ये डिफरेंस है, इसलिए प्राइसिंग में 1 लाख रुपए का डिफरेंस आ जाता है, जो कि फ्रंट वाला है वो 30 लाख का है और जो बैक साइड वाला है वो 29 लाख का है। ओके, सो देयर इज अ 1 लाख डिफरेंस एंड देयर इज आल्सो अ डिफरेंस ऑफ 1 बालकनी इन बोथ द साइजेस। या रेस्ट इंटीरियर साइजेस विल रिमेन सेम, देयर इज नो डिफरेंस इन दैट। ग्रेट ग्रेट ग्रेट। सो एनीथिंग एल्स यू वुड लाइक टू ऐड अबाउट द प्रॉपर्टी इटसेल्फ? प्रॉपर्टी बेसिकली अगर हम सबसे पहले बात करें तो लोकेशन सबसे प्राइम आती है, जिससे कि आपको नियर बाई नोएडा एंड गाजियाबाद बिल्कुल टच में आ जाते हैं। अगर हम गाजियाबाद की बात करें या NH24 पे अगर हम जाना चाहते हैं तो हमारे प्रोजेक्ट से NH24 इज अबाउट 5 किलोमीटर। ओके, और अगर हम नोएडा की बात करें, द मेन पॉइंट जो नोएडा कनेक्ट कर रहा है वो है FNG हाईवे। अगर आपने सुना हो फरीदाबाद नोएडा एंड गाजियाबाद कनेक्टिविटी है, वो हमारे प्रोजेक्ट से अराउंड 2 to 3 किलोमीटर के रेंज पे पड़ता है, जो कि बहुत एक कम डिस्टेंस है कि आपको जो नोएडा से कनेक्ट करता है। और अभी ये FNG हाईवे चालू होने के बाद आप फरीदाबाद से भी कनेक्ट कर सकते हो उसी हाईवे से, जो आप बिल्कुल नियर बाय हमारे प्रोजेक्ट के पड़ता है। ये मेन ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि आपको गाजियाबाद, नोएडा एंड फरीदाबाद तीनों कनेक्ट करते हैं। ओके, तो हम NH24 के भी पास हैं, हम FNG के भी पास में हैं एंड बाय डिफॉल्ट वी आर इन सिटिंग इन नोएडा एंड गौर चौक हमारे पास में ही है। सो इट्स अ वेरी गुड प्लेस टू बी, इट्स अ वेरी गुड, वेरी आई वुड से वंडरफुल लोकेशन एट इन टोटल। If someone wants to invest, then also you'll get appreciation. If someone wants to buy it for their own use, again, it's going to give you benefits. Schools pass mein hai, hospitals pass mein hai, malls pass mein hai. And it's an upcoming area, so obviously there are a lot of construction going on. Lot of, I would say, malls which are developing. So that is again a very beautiful and a very vibrant area to live in. So I would thank Mr. Khanna once again for joining us today. And thank you for... answering the questions. If anyone has any other question, please ask and also share Mr. Khanna's number. You can contact him directly as well. Number is 7836997700. I'll again repeat that, 7836997700. And email ID is vertigohomes@gmail.com. So I would like to thank everyone for joining us today. Thank you for giving us your time. And if you want to explore the property any further, you can directly contact Mr. Khanna and you can go and experience the property. If you can directly call him as well. So thank you and have a nice day and hope you find your dream house very soon. Thank you, everyone. Thank you, sir. Thank you.